यदि आप एक हिंदू हैं तो संत सिया राम बाबा के बारे में आपको अवश्य पता होना चाहिए। ऐसे संत जिन्होंने 11 वर्षों तक एक पैर पर खड़े होकर तपस्या की है और 12 वर्षों तक मौन व्रत धारण करने वाले ये महान संत मध्य प्रदेश के खरगोन जिला में नर्मदा नदी के किनारे एक आश्रम में रहते हैं। इनके आयु का अंदाजा आज तक कोई नहीं लगा पाया है। ये पूरे दिन हनुमान जी की सेवा करते हैं और रोजाना 17 से 18 घंटे बिना चश्मे के ही रामायण पढ़ते हैं। संत सिया रामदास बाबा भक्तों को कई चमत्कार दिखा चुके हैं, जैसे इन्होंने बिना माचिस के ही दीपक जला दिया था। आज कोई पत्थर दिल हिंदू ही होगा जो ऐसे महान संत के दर्शन करने के बाद कमेंट में जय श्री राम भी ना लिखे।